हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे सर्दी खांसी जुकाम से जुड़े कुछ शब्दों की इंग्लिश मीनिंग। नंबर 1 बुखार मीन्स फीवर। नंबर 2 खांसी, खांसी मीन्स कफ। नंबर 3 छींक माने स्नीज। नंबर 4 कोल्ड, कोल्ड मीन्स जुकाम। नंबर 5 सिर दर्द मीन्स हेडेक। नंबर 6 कमर दर्द मीन्स बैकएक। नंबर 7 पेट दर्द मीन्स स्टमच पेन। नंबर 8 गले में खरांच सोर थ्रोट। वीडियो को लाइक करें, वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट्स करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।